जानते हैं, लूसिफर गॉड का फेवरिट एंजिल हुआ करता था वो भी क्या दिन थे और कहां दो शुरू करूँ वसे मैं एक डेविल हूँ मैंने ही डैडी प्रॉब्लम्स का इजाद किया डैट से जंग शुरू की और हेल पे राज करने भीज़ दिया गया फिर सोचा, मुझे छुट्टी पर जाना चाहिए और मैं यहां आ गया, लॉस एंजिलिस जो मैं बता दूँ कि कोई एंजिल्स का शहर नहीं है और मुझे यही चाहिए था मैं हेवन से तुम्हारी वापसी का फर्मान लेकर आया हूलूस जाएट से कहना कि मैंने हेल्थ छोड़ दिया है क्योंकि मैं उनकी नौटंकी का हिस्सा बनकर ठक चुका हूँ मैंने एक बार खरीदा बहुत सारी पाड़ीज की अपनी डीमन दोस्त मेज के साथ अपने भाई या मैने दील को तंकिया जिसमें काफी मज़ा आया और तुम मेरे फेवरेट दोस्त गोडो है लेकिन फिर कहानी में एक बहुत बड़ा ट्विस्टा है मैं एक मुर्डर केस में भजगे एक L.A.P.D. डेटेक्टिव की केस सॉल्व करने में मदद की डेटेक्टिव क्लोई डेकर मैं उसे कहा कि मैं डेविल हो लेकिन उसने मुझ पर यकीन ही नहीं किया वैसे कौन करता है मैं लोगों के दिल की खुआइश उनके जबान पिला सकता मैं समझ कई समझ कई ये नाम, ये सब लूसिफर का नाटक और खुआश तुमारी सूप अपावा है ये तो गॉड की गिफ्ट है कोई तो खास बात है इस डेटेक्टिव है ये अकेली इंसान है जिस पर जारा सभी असर नहीं होता है मेरे डेवलिश चाम का मैं तुमसे कभी भी इंप्रेस नहीं होने बाली वो तो पता चली जाए हैल जाना बहतर होगा उसका अंतजाम कर सकता हूँ जो चापकार में बैठो वैसे भी मेरी थेरपेस्ट डॉक्टर लिंडा की मदस से जैसा कि अक्सर हैले में होता है मैंने डेटेक्टिव के साथ काम करने का रास्ता ढूणी लिया और उसके घोंचू से एक्स हस्बेंड डैन के साथ ही और बहुत ही प्यारी सी फॉरेंसिक साइंटेस्ट मिस लोपेस के साथ ही इतना अच्छा मौका मिला है किस तो करो पिछले कुछ सालों में बहुत से मुश्किले आई तुम मुझे शालिट रिचर्ड्स की जिंदगी दे रहे हो और कोई रास्ता नहीं है मा मेज एक बाउंटी हंटर बन गई मैं बोर हो गई थी थोड़ा आक्शिन चाहिए था अमेन डील ने अपने पंक खो दिये जब पंक वापस मिले तो वो हमारी खास दोस्त को ले के हेवन चला गया लेगिन मैं जानता हूँ कि आप क्या सोच रहे हैं क्या उस डेटेक्टिव को ये एसास हुआ कि वो मेरे प्यार में पागल है उसे लगभग एसास हो ही गया था और फिर उसने मेरा असली चहरा देख लिया और वो जान गई कि यकीनन मैं डेविल हो तो अपना ड्रिंक बना लीजी ज़रूरत पड़ेगी खेल तो भी शुरू हुआ है बचना नामुम्किन है झाय को झाय कर दो तो यहाई को झाई कर दो मेरे जर नामुम्किन है जाँ को प्रेंख बना ए वो आई को तो जाँ को दो एक रिषा है